trending Bollywood updates, social media buzz, glamour and fashion. That's exactly what we're going to discuss here today on our show, because this is Planet Bollywood. Main hoon Sagarika Chhetri. Hello everyone, I'm Kunal Saluja, and like Saga said, we'll discuss all of that and lot more. But before that, let's have a look at the headlines. Ranbir Kapoor aur Sanjay Dutt, Shamshera ke baad ab kis aur ek film mein aayenge saath nazar. Salman Khan ke TV show ko achanak kyun kiya gaya pre-pone? बिग बी और श्वेता बच्चन क्यों आए बैंक यूनियन के निशाने पर? जानवी ने अपनी डेब्यू से पहले किन बॉलीवुड फिल्म्स को किया टारगेट? वेटरन एक्टर कमल हसन ने खुलकर टारगेट किया मलयालम फिल्म एसोसिएशन बॉडी को. लेट्स हैव अ लुक एट द कंप्लीट स्टोरी. कमल हसन ने ओपनली मलयालम फिल्म इंडस्ट्री की एक बॉडी को टारगेट करते हुए कहा है कि उन्होंने एक सेक्सुअल असॉल्ट अक्यूज्ड को फिर से अपनी यूनियन बॉडी में शामिल करके ठीक काम नहीं किया है. आई डोंट नो व्हाट स्टॉप्स एक्टर्स फ्रॉम टेकिंग पार्ट इन जेंडर इक्वालिटी इशू. आई एम श्योर एवरी मैन इज कंसर्न्ड, बट एट द सेम टाइम ही इज ओल्ड फैशन्ड. ही नीड्स टू वेक अप एंड अंडरस्टैंड दैट आवर कंट्री वाज हेडेड बाय अ वुमन प्राइम मिनिस्टर नियरली 40 इयर्स अगो. शी कमिटेड सम मिस्टेक्स for which we criticized her, but we still brought her back. So as a society, we aren't going to spare anyone in the wrong, nor are we going to lead an unnecessary witch hunt. साफ है कमल हासन खुद फिल्म बॉडी को टारगेट करके यहाँ एग्जाम्पल सेट कर रहे हैं, और उन्होंने खुद कहा है कि उनके इस आउटस्पोकन बिहेवियर से शायद इस फिल्म बॉडी के हेड सुपरस्टार मोहनलाल हर्ट हो जाएंगे, लेकिन वो सच बोलने से पीछे नहीं हटेंगे. First up, before talking about this issue, Kunal, I'd like to say hats off to Kamal Hassan to kind of coming out openly, fearlessly, and giving out a statement when he knows that Malayalam industry is a small family. Yeah. Har koi har kisi ko janta hai and they're good friends, but he did not shy away from putting his point out in the open. And I think all the actors should actually come out in the open and put out statements like these. And this is what exactly Mr. Kamal Hassan wanted. So a rape accused Dilip, usse wapas committee mein jagah di ja rahi hai. Iske khilaaf koi male actor wahan par baat karne ko tayyar nahi hai. Exactly. और वो सिर्फ बेल पर अभी बाहर है, और आप उसे रीइंस्टेट कैसे कर सकते हो कमेटी में, जबकि वहां पर बहुत सारी लीडिंग लेडीज हैं जिन्होंने इस एसोसिएशन से रिजाइन कर दिया है टू प्रोटेस्ट दिस एक्ट. एब्सोल्युटली. और जब ऐसा एक डिसीजन लिया जाता है, मोहनलाल द लेजेंडरी एक्टर इज द हेड ऑफ दिस फिल्म बॉडी, और जब आप ऐसा डिसीजन लेते हो तो यू हैव टू मेक श्योर दैट All the committee members are present. Yeah. अब जब ये decision लिया गया था, there were a lot of people who were absent from the meeting, and that's why when they got to know कि bail पर आए हुए दिलीप को वापस ले लिया है committee में, then they obviously had to protest. And how can you reinstate a person who's been accused of sexually assaulting somebody? हम ये नहीं कहते हैं कि दिलीप ने rape किया होगा या फिर वो innocent है. हम ये कहते हैं if he's accused and अगर वो bail पे बाहर है, you should not reinstate his membership in the committee. I mean that's not right. Exactly. बहुत सारी वहां पे जितनी फीमेल मेंबर्स हैं, मे बी शायद वो अनकंफर्टेबल फील करती होंगी उस इंसान के साथ बैठने के लिए. डेफिनेटली यू कांट गिव हिम अ बेनिफिट ऑफ डाउट एट दिस स्टेज एट लीस्ट, जहां पर वो सिर्फ और सिर्फ बेल पर बाहर आए हैं. और इस मुद्दे पर जब एक फिल्म बॉडी की बात हो रही है और एक इंडस्ट्री में एक ऐसा बड़ा इल्जाम लगा है, आई थिंक द एंटायर इंडस्ट्री शुड स्टैंड अप फॉर द लेडी हु हैड बीन सेक्सुअली असॉल्टेड एंड शुड बी अगेंस्ट दिलीप ऑफ बीइंग बैक इन द कमिटी. अगर आप में यूनिटी नहीं है as a film body, then what industry, then what are we talking about, right? And talking about Kamal Hassan, I mean, he's really set an example over here ki kaise aap awaaz uthaye agar ek sahi topic par hai, and always stand up for the right thing, right? Yeah. Otherwise, what's the point? If there's no unity in the film industry, then there is nothing. So, yeah. I think people, more actors should come out in the open and talk about this issue and stand up for what is right. सलमान खान अब बैक टू बैक नजर आएंगे टीवी स्क्रीन्स पर. 10 कदम टीवी शो के खत्म होते ही अब वो दोबारा आएंगे अपने हिट टीवी शो के साथ. सलमान खान भले ही अपने शो 10 कदम से कुछ खास कमाल ना दिखा पाए हो, लेकिन उनके दूसरे शो बिग बॉस के मेकर्स का उनसे भरोसा नहीं उठा है. और सोर्सेज की माने तो सलमान अपना शो बिग बॉस लेकर एक महीना पहले ही आ रहे हैं. जी हाँ, इस साल बिग बॉस अक्टूबर महीने की बजाय सितंबर महीने में आएगा, और रोहित शेट्टी के शो खतरों के खिलाड़ी को नेक्स्ट ईयर तक के लिए पुश कर दिया गया है. साफ है भाईजान का दम टीवी पर अभी भी है बरकरार.
सो सागा दस का दम शो हम सब जानते हैं, अपना कुछ खास दम दिखा नहीं पाया और इसकी वजह से बहुत सारे लोग सलमान खान के स्टारडम पर डाउट कर रहे थे, उंगलियां उठा रहे थे दैट यू नो सलमान खान टीवी पे आ गए फिर भी शो नहीं चल रहा है। बट मेकर्स का बिग बॉस को प्रीपोन करना ये बताता है दैट इट्स नॉट अबाउट सलमान खान स्टारडम, कंटेंट अच्छा नहीं होगा तो कितना चला लोगे, बिकॉज स्टार अपने दम पे एक दो एपिसोड के लिए खींच सकते हैं, उसके बाद इट्स ऑल अबाउट कंटेंट। और यहाँ पर क्रिटिक्स ने काफी कुछ कहा था कि यू नो क्या सलमान खान का ओवरडोज हो रहा है, यू नो क्या सलमान खान अब वो जादू नहीं दिखा पा रहे हैं जो इतने सालों से दिखा रहे थे, बट दिस क्लियरली स्टेट्स दैट यू नो इट वाजंट अबाउट हिज एंकरिंग, इट वाजंट अबाउट हिज स्टारडम, उनका जो दम है वो अभी भी बरकरार है क्योंकि दैट्स द रीजन राइट बिग बॉस को वो प्रीपोन कर रहे हैं। या एवरीवन वांट्स टू सी दैट शनिवार का वार विद सलमान खान, राइट? एब्सोल्युटली। लेकिन अब क्योंकि दस का दम इतना कमाल नहीं दिखा पाया था और तुरंत बिग बॉस लेकर आ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ऑडियंस की आंखें गड़ी रहेंगी और वो जज करेंगे सलमान खान को और स्क्रूटिनाइज करेंगे उन्हें। मतलब सो बेसिकली यू वांट टू से अगर गॉड फॉरबिड बिग बॉस सीजन 12 अपना कुछ दम नहीं दिखा पाया तो क्या सारा इल्जाम सलमान खान पे थोपा जाएगा? एब्सोल्युटली। बिकॉज सी बिग बॉस जो है इस बार नया कॉन्सेप्ट भी लेकर आ रहा है, जोड़ियों में बुला रहा है कंटेस्टेंट्स को, सेम सेक्स की भी जोड़ियों को बुला रहा है, तो कहां जा रहा है, दिस इज गोइंग टू बी द मोस्ट कॉन्ट्रोवर्शियल बिग बॉस सीजन एवर। सो अब इसमें से क्या सलमान खान निखर कर आएंगे या वो उसमें यू नो गुम हो जाएंगे ये अब पता नहीं है, बट वी जस्ट होप दैट विद बिग बॉस ही कम्स बैक विद अ बैंग ऑन टीवी स्क्रीन्स। बिग बी और श्वेता बच्चन का रीसेंट एड बन चुका है एक बड़ी कंट्रोवर्सी की वजह, आइए देखते हैं कैसे। बिग बी रिसेंटली अपनी डॉटर श्वेता बच्चन के साथ अपने एक ब्रांड के एड में नजर आए थे। इस एड का पूरा मतलब ब्रांड को ऑनेस्ट दिखाने के लिए शूट किया गया था, लेकिन जैसे ही इस एड को रिलीज किया गया कुछ बैंकर्स इससे इतने ज्यादा हर्ट हो गए कि ओपनली बैंक यूनियंस ने इस एड को डिसगस्टिंग बताया और बिग बी के ब्रांड को अपने इस एड के लिए माफी मांगनी पड़ी। तो सागा आई पर्सनली फील आजकल बुरा मानने का ट्रेंड चल रहा है, हर किसी को बुरा लग रहा है हर छोटी सी छोटी बात पे, बिल्कुल किसी को, हाँ किसी को मूवी के सीन से दिक्कत है तो किसी को वेब सीरीज से दिक्कत है, अब लोगों को टीवी एड्स से भी दिक्कत हो रही है। नहीं बट ठीक है, यहाँ पर जो भी एक कॉन्ट्रोवर्सी खड़ी हुई है उसके अपने अपने रीजन जरूर है, बट आई थिंक यहाँ पर राहुल गांधी से एक एग्जाम्पल यहाँ पर सेट उन्होंने जो किया है उसको एक बार आपको फॉलो करके देखना चाहिए। वाई Are we getting so touchy about these things? I mean, कितनी बार policemen को movies में बुरी light में दिखाया गया है, politicians को दिखाया गया है। अरे TV ads में दिखाया गया है कि ले रहे हैं, इसका मतलब ये थोड़ी ना होता है कि पुलिस वाले लेते हैं, थोड़ी सी क्रिएटिव लिबर्टी नाम की चीज होती है, उन्हें एक मैसेज स्टैब्लिश करना था उस एड के जरिए, वो करने के लिए उन्होंने किया, बट लोगों ने तो अलग एंगल में ही। बट एक बात है कुणाल, यहाँ पर एक गलती जो ब्रांड ने यहाँ पर की कि उन्होंने डिस्क्लेमर नहीं दिया, हर मूवी के पहले एक डिस्क्लेमर आता है विच कीप्स देम अवे फ्रॉम ऑल दीस काइंड ऑफ कंट्रोवर्सीज, उसके बाद भी लोग कर देते हैं ना कंप्लेंट। ठीक है, बट यहाँ पर एक डिस्क्लेमर देना चाहिए था दैट दिस इज नॉट टू डिमीन एनीबॉडी और एनीवनस पर्सनल आइडेंटिटी, जो उन्होंने नहीं किया, बट अब कॉन्ट्रोवर्सी खड़ी होने के बाद एक लेटर इशू जरूर किया है जहां पर उन्होंने कहा है विद इन 3 days वो डिस्क्लेमर डालेंगे उस एड को प्ले करने से पहले। बेसिकली यू वांट टू से ये सब काल्पनिक घटनाएं हैं, किसी जीवित या मृत पुरुष से इसका लेना देना कुछ भी नहीं है। बिल्कुल, आई मीन लाइक रियली कम ऑन, कोई क्रिएटिव लिबर्टी अब रही नहीं गई, अब टीवी एड्स तक में लोगों को तकलीफ हो रही है। खैर चलो ठीक है, मतलब क्या एड से आपको लगता है लोगों को लगता होगा कि अच्छा बैंक में जाके लोग अच्छे से ट्रीट नहीं करते हैं? नो, नाउ यू नो व्हाट, देयर इज बिग बी इन इट, यू नो द श्वेता बच्चन, दीज आर बिग पर्सनालिटीज एंड द ब्रांड वी आर टॉकिंग अबाउट इज अ बिग ब्रांड, 114 इयर्स से ये ब्रांड जो है वो चला रहा है, सो नाउ दिस इज समथिंग दिस कुड बी इन्फ्लुएंशियल, सो मे बी द बैंकर्स एसोसिएशन मस्ट हैव फेल्ट और मस्ट हैव फेल्ट कॉर्नर्ड कि बड़ी ब्रांड आई है, बड़ा ब्रांड बिग बी जैसा ब्रांड है जो ये प्ले कर रहे हैं, तो डेफिनेटली एक बुरी लाइट में जरूर आया होगा नजर, बट आई स्टिल फील देयर इज अ क्रिएटिव लिबर्टी, तो आई डोंट थिंक अगर डिस्क्लेमर डाल दिया तो इसमें कोई बुरी बात है। लेकिन सागा अगर एक दूसरा साइड देखें, चलिए हम जब यू नो टाउन्स में देखते हैं वहां पे बैंकर्स आर लाइक वेरी गुड, बहुत अच्छे से यस सर व्हाट डू यू वांट, बहुत अच्छे से ट्रीट किया जाता है, इट्स वेरी सोफिस्टिकेटेड, लेकिन अभी भी अगर आप रूरल एरियाज में जाओ, गांव में जाओ, तो वहां पे अभी भी कुछ ऐसे बैंक्स हैं जहां पर लिटरली, बिकॉज
क्यों एड में वही दिखाएगा ना, रूरल एरिया, गांव का थोड़ा सा एटमॉस्फेयर, तो वहां पर अभी भी ऐसे बैंक्स हैं जहां पर बोला जाता है चार नंबर काउंटर पे जाओ, क्या डेली डेली आ जाते हो आप लोग. सो कहीं ना कहीं अभी भी है. हम ये नहीं कहते कि जैसे एड्स में दिखाया जाता है दैट पुलिस वाला ब्राइब ले रहा है तो हर पुलिस वाला वैसा, लेकिन कुछ है ना. यू आर राइट. तो यहां पर कहीं ना कहीं एक छुपी हुई रियलिटी जरूर है और रूरल एरियाज में ऐसा होता है, ऐसा ट्रेंड है अभी भी. तो अगर अगर एड में ये दिखाया है तो कहीं ना कहीं उन्हें बिल्कुल हर्ट हुआ होगा. बट यू नो आई थिंक कि इस एड में जनरलाइज किया गया है तो शायद वो नहीं करना चाहिए था कि जनरलाइज किया है तो डेफिनेटली सेंटिमेंट्स थोड़े से हर्ट होंगे बैंकर्स के. लेकिन अगर आप एक ऑनेस्ट बैंकर हो तो आपको बिल्कुल हर्ट नहीं होगा एंड यू विल टेक दिस लाइक एनी अदर एड. हैशटैग बच्चन इन ट्रबल पे भी हमें काफी सारे ट्वीट्स आ रहे हैं. वेयर करण सेज नथिंग इज डिसगस्टिंग, इट्स जस्ट एन एड विद अ गुड थॉट. देयर आर मेनी पीपल हु आर करप्ट इन रियल लाइफ, दैट टाइम दीस पीपल डोंट गेट डिसगस्टेड. ओके, देयर इज दिस पर्सन रिबेल, उनका कहना है व्हाटएवर दे हैव शोन इन द टीवीसी इज एब्सोल्युटली बैंग ऑन फॉर मोस्ट ऑफ द बैंक्स एंड सच कड़वा होता है मेरे दोस्त. ओके, देयर इज दिस वन मोर पर्सन, नाम इनका नहीं है, खलनायक इनकी ट्विटर आईडी है. इनका कहना है भाई लौंडा बेरोजगार क्या निकला, बेटी को भी लगा दिया काम पे. पहले तो सर आप अपनी लैंग्वेज पे प्लीज ध्यान दीजिए, पता नहीं किस तरह से अपब्रिंगिंग हुई है आपकी. और जहां तक रही आप अभिषेक बच्चन को टारगेट कर रहे हैं, बता दिया जाए आपको कि बेरोजगार नहीं है. हाँ, एक लंबे टाइम बाद जरूर आ रहे हैं वापस एंड आईएसएल में टीम है, कबड्डी में टीम है एंड बहुत सारे अपकमिंग प्रोजेक्ट्स हैं. खैर तुम्हारी तो मोहल्ले की भी टीम नहीं होगी मेरे भाई. कहा जा रहा है कि मुन्ना भाई की सीक्वल में रणबीर कपूर बन सकते हैं सर्किट. रणबीर कपूर और संजय दत्त शमशेरा के बाद एक और फिल्म में नजर आ सकते हैं. सोर्सेस का कहना है राजकुमार हिरानी मुन्ना भाई सीरीज की थर्ड फिल्म में रणबीर को संजय के साथ कास्ट करना चाहते हैं. कहा जा रहा है इस फिल्म में सर्किट का रोल रणबीर कपूर प्ले कर सकते हैं जो अब तक अरशद वारसी प्ले करते आए हैं. नहीं यार, नहीं, आई मीन आई नो रणबीर कपूर इज लाइक माइंड ब्लोइंग एक्टर. सब किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि जब वो संजय दत्त प्ले करेंगे तो इतना कमाल का प्ले करेंगे, लेकिन कमाल धमाल बेमिसाल कैरेक्टर प्ले किया उन्होंने संजय दत्त का. लेकिन प्लेइंग सर्किट इन मुन्ना भाई, नहीं, आई मीन सो मुन्ना भाई इन सर्किट इज लाइक करण अर्जुन. अच्छा, ओके, लैला मजनू जोड़ी है, उस जोड़ी को अगर आप तोड़ दोगे तो वो फील चला जाएगा. बेसिकली संजू इतनी बड़ी सक्सेस हुई कि लोगों को संजय दत्त और रणबीर कपूर को एक साथ देखना था फिर से एक मूवी में, यू नो. संजू में जो लास्ट क्रेडिट सॉन्ग जो प्ले हुआ था उसके बाद जो जोड़ी को देखा गया, कहा गया कि यू नो इनको एक मूवी में आना चाहिए. तो आ तो रहे ना, शमशेरा में साथ में आ रहे हैं. राइट, बट आई थिंक इंटरेस्टिंग होगा अगर रणबीर कपूर सर्किट प्ले करेंगे. आई थिंक ही विल पुल इट ऑफ रियली वेल. आई मीन जस्ट इमेजिन, अंदाज अपना अपना एक बार फिर से बनती है जिसमें ओरिजिनल में इट वॉज मिस्टर आमिर खान एंड सलमान खान. तो आमिर खान प्ले कर रहे हैं आमिर खान, लेकिन सलमान खान की जगह वरुण धवन आ गया, आपको अच्छा लगेगा? बट यू नो कुणाल, ये मुझे इंटरेस्टिंग लग रहा है क्योंकि अगर रणबीर कपूर संजय दत्त बन के प्ले कर सकते हैं तो वो सर्किट तो प्ले कर ही सकते हैं बिकॉज इट्स नॉट अ बायोपिक, इट इज जस्ट अनदर कैरेक्टर. एंड आई ट्रस्ट इन रणबीर कपूर एंड आई थिंक इट कुड बी अ वेरी इंटरेस्टिंग जोड़ी. एंड राजकुमार हिरानी ऐसे ही कास्टिंग नहीं करते, सोच समझ कर करते हैं. अगर उन्होंने कुछ सोचा है इस कैरेक्टर के बारे में, इस डुओ के बारे में, तो डेफिनेटली कुछ तो दम है. बट बिलीव मी ऑन दिस सागा, आई स्टिल वांट ओरिजिनल सर्किट अरशद वारसी. हैशटैग मुन्ना भाई सीक्वल पर बहुत सारे ट्वीट्स आए हैं, सबकी एक ही है राय. फॉर एग्जांपल बसंत बोरुखा का कहना है दिस आइकॉनिक रोल सूट्स ओनली एंड ओनली अरशद वारसी एंड नो रणबीर कपूर कैन डू जस्टिस टू इट. करण कहते हैं सर्किट ओनली एंड ओनली बिलोंग्स टू अरशद वारसी, नो वन कैन रिप्लेस हिम. दिस YHM इशरा, उनका कहना है एज मच आई लव रणबीर, अरशद एज सर्किट इज इररिप्लेसेबल. एंड दिस वन मोर गाय, सो पुनीत कुमार सेज पगला गए हो कबे. जानवी कपूर ने खुलकर बॉलीवुड मेनस्ट्रीम सिनेमा को किया टारगेट, कहा कि वो होती हैं रियलिटी से दूर. लेट्स हैव अ लुक एट द कंप्लीट स्टोरी. एक्ट्रेस जानवी कपूर ने अपनी फिल्म के रिलीज से ठीक पहले दिया है एक बोल्ड स्टेटमेंट. कुछ बॉलीवुड फिल्म्स को टारगेट करते हुए जानवी ने कहा है, धड़क इज नॉट अ टिपिकल बॉलीवुड सागा, दैट व्हाइट वॉश इज द हार्श रियलिटी, दैट इज रेलेवेंट. I feel up until this point, a lot of films in mainstream Bollywood have glorified that divide because it creates a sort of conflict that I can't live without the love of my life. I feel that they have glorified that divide a little bit. Yahi nahi, Janvi ka ye bhi kehna hai, but I think it should be condemned and with Dharak, we have set out to condemn it, that it's a harsh reality.
Dhadak is not a Bollywood saga that ends with either the parents agreeing or typical magnificent ending. It's an ugly truth. Well, Janhvi ka ye comment kuch logo ko shayad pasand na aaye. Well, it's nice to see that Janhvi Kapoor khulkar baat kar rahi hai. Finally, hum ek din pehle hi baat kar rahe the ki how she's actually now scared of the media and doesn't want to come out in the open. Aur humne darkhwast ki thi ki do not change that about you. And it's nice to see that she has opinions. कुछ हद तक सही है इनका ओपिनियन जो है कि ग्लोरीफाई किया जाता है लार्जर देन लाइफ हीरो को दिखाने के लिए कभी कभार फिक्शनलाइज किया जाता है एंड को एंड व्हाट डू यू थिंक ऑन दैट आई मीन ऑब्वियसली बॉलीवुड में आप कितनी पिक्चरें देखो ना आप उठा लो कि लाखों परेशानियों और मुश्किलों के बाद फाइनली लड़की के पापा मान जाते हैं और बोलते हैं जा सिमरन जा जी ले अपनी जिंदगी बट यू नो व्हाट देयर इज अ पॉइंट सो जानवी कपूर का ये कहना कि हमारी पिक्चर में अलग होगा हमारी पिक्चर में आपको अलग एंगल दिखाया जाएगा वैसा नहीं होगा कि एंड में सब सही हो जाएगा देयर विल बी समथिंग डिफरेंट तो कहीं ना कहीं अनजाने में उन्होंने अपने मेंटोर करण जौहर को भी टारगेट कर दिया है बिकॉज करण जौहर की अगर आप बहुत सारे पिक्चर हैं अगर आप देखो फॉर एग्जाम्पल कभी खुशी कभी गम या फिर हम्प्टी शर्मा की दुल्हनिया या फिर टू स्टेट्स तो स्टार्टिंग में दिक्कतें आती हैं फिर एंड में देयर इज अ हैप्पी एंडिंग हाँ लड़की के मम्मी पापा लड़के के मम्मी पापा सब मान जाते हैं नो बट यही देखकर हम बड़े हुए हैं प्लीज डोंट डाउट दैट अबाउट बॉलीवुड फिल्म्स आई जस्ट लव दैट पार्ट बट ऑन अ सीरियस नोट दिस ओपिनियन इज वेरी नाइस बट इन एन इंडस्ट्री वेयर यू नो वी आर इन द एंटरटेनमेंट बिजनेस ऑफ कोर्स हर एक जॉनर के लिए जगह है यहाँ पर तो रियलिटी जब दिखाते हैं आप एक फिल्म में एक मैसेज देते हैं फिल्म में बहुत अच्छा बट फिक्शन के लिए भी जगह है तो ऑल दीज फिल्म्स एक्चुअली फॉल इन दैट फिक्शनल जोन जहाँ पर आप अपने हिसाब से स्टोरी को मोल्ड करके एंड पीपल वांट टू गो टू द थिएटर्स कम आउट विद अ बिग स्माइल एंड हैप्पी मूड तो कुछ फिल्म उनके लिए बनाई जाती है वैसी ऑडियंस के लिए बनाई जाती है तो दैट्स एब्सोल्युटली ओके बट यस ये तो जरूर है कि हमारी बॉलीवुड में काफी फिल्में जो है हीरो को लार्जर देन लाइफ दिखाने के लिए एंड कहीं ना कहीं रियलिटी से दूर जरूर भटक जाते हैं जाकर द बेस्ट पार्ट इज कि जानवी कपूर अपने आप को रोक नहीं रही हैं अभी जैसा आपने बोला एक दो दिन पहले स्टेटमेंट दिया था बेस्ट पार्ट इज खुद को रोक नहीं रही हैं उनके जो ओपिनियन है वो आके बयां कर रही हैं एंड दैट्स द बेस्ट पार्ट अबाउट जानवी कपूर एंड ऐसे ही रही है एंड बेस्ट ऑफ लक फॉर योर मूवी धड़क अजय देवगन ने बत्ती गुल मीटर चालू के प्रोड्यूसर से रिक्वेस्ट करके पोस्टपोन की उसकी रिलीज डेट और अवॉइड किया बॉक्स ऑफिस क्लैश लेट्स हैव अ लुक एट द कंप्लीट स्टोरी खबरों की माने तो अजय देवगन ने फिल्म बत्ती गुल मीटर चालू के मेकर्स से बात करके अपनी वाइफ काजोल की फिल्म हेलीकॉप्टर इला से क्लैश टाल दिया है सोर्सेस का कहना है कि अजय देवगन की रिक्वेस्ट पर बत्ती गुल मीटर चालू के मेकर्स ने इस डेट को छोड़ दिया है Well, we all know that box office पर जब clash होता है तो definitely business को affect होता है audience बढ़ जाती है तो ये एक अच्छी बात है कि अजय देवगन ने इस issue को टाल दिया and luckily बत्ती गुल मीटर चालू के makers ने decide किया कि वो अपनी release date को postpone करें You know, अजय देवगन has a history of box office clashes, right? Son of Sardar with जब तक है जान then शिवाय with ऐ दिल है मुश्किल बिल्कुल एंड अब हेलीकॉप्टर इला जो अजय देवगन प्रोड्यूस कर रहे हैं एंड काजोल वापस आ रही है उस मूवी से वो क्लैश करेगी शाहिद कपूर एंड श्रद्धा कपूर स्टारर मूवी बत्ती गुल मीटर चालू से मुझे लगता है अगर ये दोनों क्लैश करती तो हेलीकॉप्टर इला को थोड़ा ज्यादा नुकसान हो सकता था राइट ऑल्सो बिकॉज शाहिद कपूर एक बिग ब्रांड तो है ही श्रद्धा कपूर है उनके साथ लेकिन बत्ती गुल मीटर चालू बहुत कॉन्ट्रोवर्सी से फंसी थी तो उनके अराउंड जो है बस क्रिएट हो चुका है एंड इट्स ऑलरेडी इन द न्यूज क्यूरियोसिटी बढ़ चुकी है ऑडियंस के बीच में व्हाट इज दिस मूवी ऑल अबाउट इट हैज दिस यूनिक नेम एज वेल द टाइटल ऑफ द फिल्म तो देयर इज अ बज अराउंड बत्ती गुल मीटर चालू व्हिच इज नॉट विद द केस विद हेलीकॉप्टर इला बट द बेस्ट पार्ट इज अब दोनों की रिलीज डेट्स अलग अलग हो चुके हैं सो 14th ऑफ सितंबर को हेलीकॉप्टर इला रिलीज होगी देन 21st ऑफ सितंबर को बत्ती गुल मीटर चालू एंड वी विश बोथ द मूवीज बेस्ट ऑफ लक एंड आई जस्ट होप बहुत ज्यादा बिजनेस करें Well, it's time for a short breather, but don't go anywhere because we'll be back in less than a minute. Stay tuned. Planet Bollywood पर अब बात करते हैं फैशन की और सबसे पहले we talk about Parineeti Chopra. We spotted her in a pastel kurti with a tassel drawstring and cute floral juttis. Easy and breezy is the word for her. Wahi Yulia Vantur looked really elegant in a black and white striped wrap dress with stylish socks, sneakers and a bright red tote.
We spotted Siddharth Malhotra in a very cool look. He was wearing an olive green t-shirt with charcoal grey washed ripped denims and grey sneakers. But the highlight of his outfit was his patchwork black cap. We also spotted Shruti Hassan, and believe me on this, she was looking a bit average in that black draped dress with pink metallic sneakers. वहीं पर हमने स्पॉट किया करिश्मा कपूर और मलाइका अरोरा को. वे करिश्मा लुक रियली स्टाइलिश एंड एब्सोल्युटली लाइक अ रेनबो इन दैट कलरफुल आउटफिट. शी वाज स्पॉटेड इन अ कलरफुल मैक्सी ड्रेस एंड हेयर टाइड अप विद बिग लेस रियली वर्क्ड फॉर मी. वहीं मलाइका लुक्ड सुपर सेक्सी इन अ ब्लैक क्रॉप्ड कैमी विद अ व्हाइट कलर्ड वाइड लेग्ड ट्राउजर्स विद अ क्यूट बो बेल्ट. We spotted the upcoming duo of Bollywood film industry Ishaan Khattar and Janhvi Kapoor together. Ishaan was looking good in that light blue shirt and black washed denim and black flat boots. But Janhvi, my friend, she was looking very beautiful in that full sleeves off-white oversized maxi dress with silver Kolhapuri chappals. And we give all our celebrities a big thumbs up from Zoom and Myntra. Well, this brings us to the end of episode on Planet Bollywood. Hope you enjoyed it. We see you tomorrow exactly at the same place on Planet Bollywood, only at 7 p.m. This is me, Sagarika Chhetri, signing off. And I'm Kunal Saluja. Lekin aap abhi kahin mat jaiye, because theek 7:30 baje E-Town News mein aapko milengi TV, Bollywood aur Hollywood ki sari updates. We'll see you tomorrow. Till then, keep watching Zoom, styled by Myntra.